क्या आप जानते हैं कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट खुद अपनी बारिश बनाता है? इस विशाल जंगल के करोड़ों पेड़ वातावरण में नमी छोड़ते हैं। ये नमी ऊपर उठती है, बादलों का रूप लेती है और फिर बारिश बनकर वापस उसी जंगल पर गिरती है। ये एक चक्र है। पेड़ सांस लेते हैं, बादल बनते हैं और बारिश फिर से जीवन देती है। यही कारण है कि अमेज़न को धरती के फेफड़े कहा जाता है। ये सिर्फ एक जंगल नहीं है, बल्कि एक जीवंत मौसम प्रणाली है जो खुद को बनाए रखती है। जब बाकी दुनिया आसमान की तरफ देखती है बारिश के लिए, अमेज़न खुद ही आसमान बन जाता है। सब्सक्राइब फॉर मोर फैक्ट्स।